आज भद्रक और जाजपुर जिले में शुणा मिलता प्रचंड शब्द। भद्रक जिलार भंडारी पोखरी और बंद अंचल यह शब्दटी शुणा मिलता। तापर जाजपुर जिलार जाजपुर रोड, जाजपुर टाउन, धर्मशाला एवं पाणीकोइली रे यह शब्दटी शुणा मिलता। दिन 3टा ରୁ 3ଟା 10 मिनिट मध्य अचानक यह शब्द शुणा मिलता। तो लोक मैंने यह शब्दटी क्यों आसाला जानी पार नथिले। तो यह शब्दटी प्रकृत में क्यों स्थान आसाला एवं केमिति घटी बर्तमान पर्यंत जना नहीं। तो यही शब्द शुणी लोक मैंने बहुत भयभीत हो जाते एवं घरे रही समय जहाँ कि से शोवा समय चमकी उठी पड़ी। तो यही शब्द शुणिकी समस्ते लोकंर हृदय थरी उठी। तो यही शब्दटी प्रकृत में क्यों स्थान आसाला एवं केमिति घटी यार रहस्य कौन कहीं जानी पार नाहांती। तो भद्रक एवं जाजपुर जिले में यही घटना को लेकिन लोक मैंने बर्तमान पर्यंत यार कारण स्पष्ट भाव में जानी पार नाहांती। यह केमिति हिला क्यों ठारू यह शब्दटी आसिला ताहा बर्तमान पर्यंत जाजपुर एवं भद्रक जिलार लोकंकु जना नहीं। तो यह कौन होइथाइ पारे केमिति घटिथिला आपण मानकर मत कौन निहाती भाव कमेंट करिकि जणांतु। तो यह शब्दटी केमिति आसिला एवं क्यों ठारू आसीथाइ पारे आपण माने अनुमान करिकि कहंतु। तो यही नुआ नुआ वीडियो देखिए चैनल टी सब्सक्राइब करूँ, बेल आइकन पर क्लिक करूँ एवं चैनल टी सब्सक्राइब करनी।